यार साजिद भाई ये क्या लेके घूम रहे हो? अरे भाई इगवाना है, चलो अंदर दिखाता हूँ इसका। साजिद भाई आप बताओ क्या है? ये देखो भाई, 3 फीट का है, रेड बोलते हैं इसको, रेड इगवाना। और रेड फुल इगुआना। टेम है। हाँ, देखा कितना बड़ा है, साइज देखो सिर्फ इसकी। हम्म, तो ये कितने का आ जाएगा? ये 30,000 का है। 30,000 रुपये का। हाँ भाई, ये रेड है, अभी तो कलर में छोड़ा नहीं है। अभी अच्छा। थोड़ी देर में कलर छोड़ेगा तो पूरा हाँ। लाल होएगा, टमाटर जैसा दिखता है ये। अच्छा। और फुल टेम है भाई, देख रहे, फुल टेम। सिर्फ ये दिखने में ऐसा रहता है, बाकी एकदम मस्त रहता है, फाइनल चीज़ है भाई।